हमारी औकात क्या कि हम आपके लिए कुछ करें, लेकिन इतना ज़रूर कर सकते हैं। एक बार तो हाथ उठा दो मेरे हनुमान के लिए, एक बार तो हाथ उठा दो मेरे हनुमान के लिए, जो खेल गए प्राणों पे, जो खेल गए प्राणों पे श्री राम के लिए। एक बार तो हाथ उठा दो मेरे हनुमान के लिए, एक बार तो हाथ उठा दो मेरे हनुमान के लिए। लाइनें सच्ची हैं, सही है, तो हाथ उठने चाहिए या नहीं उठने चाहिए? तो उठाइए ना एक बार दोनों हाथ, ये सीधे सीधे, और मिलके तालियां एक साथ। 1 2 3 4। तालियां नहीं बज रही। ना ना ना, मुझे भी पता है, मैं कौन सा पहली बार आई हूँ कि मुझे पता नहीं है कि हिसार में कैसी तालियां बजती हैं। जरा एक बार बजाओ तालियां मिलके जोरदार। 1 2 3 4। तालियां बजाओ। सागर को लांघ के इसने सीता का पता लगाया, सागर को लांघ के इसने सीता का पता लगाया। प्रभु राम नाम का डंका जाकर लंका में बजाया, प्रभु राम नाम का डंका जाकर लंका में बजाया। माता अंजनी की ऐसी, उतनी बुलंद आवाज। बोलिए वीर बजरंग बली की, बोली बालाजी महाराज की, बोली सच्चे दरबार की, बोली सच्ची सरकार की। देखो मोबाइल चलाना बड़ी अच्छी बात है, हमारी तो मजबूरी आजकल डिजिटल डायरी बन गई है ना, लेकिन कम से कम एक आध भजन तो तालियों के साथ होने चाहिए, पूरी पूरी ईमानदारी से। जरा बजाओ मिलके ताली एक साथ। 1 2 3 4।
लगता है मेरी कान ऊंचे हो गए। हाँ। अच्छा, मतलब आप मेरी बिरादरी के हो तो इसलिए आप लोग गाओगे, और आप लोग नहीं हो तो आप लोग नहीं गाओगे। नहीं गाओगे तो गाओ ना। एक बार तो हाथ उठा दो मेरे, हाँ एक बार तो हाथ उठा दो मेरे हनुमान। अच्छा बिल्कुल ईमानदारी से बताना किन किन लोगों ने गाया है, ईमानदारी से, झूठ मत बोलना। सामने बाबा बैठा है भैया, जिन्होंने नहीं गाया उनके हाथ नीचे, जिन्होंने गाया बस उनके हाथ ऊपर। ऐसा जिनके हाथ नीचे वो कर क्या रहे थे, क्या कर रहे थे? चलो इधर से तो फिर भी पास हो जाएंगे, इधर की नैया थोड़ी डावाडोल हो जाएगी। एक बार अगर आपके अगल बगल के पड़ोसी नहीं गा रहे तो कोनी मार मार के जिस तरह जाने के लिए पूछते हो ना, वैसे भजन गाने के लिए भी कह दिया करो। एक बार सब मिलके गाना, एक बार तो हाथ उठा दो मेरे हनुमान के लिए, एक बार तो हाथ उठा दो मेरे हनुमान के लिए। एक दो तीन चार। प्रभु राम का दर्श कराया, तो चीर के सीना इसने प्रभु राम का दर्श कराया। इस पर